To online sessions of Giri Tutorial. In today's session, we are going to start a very fresh, a new topic, that is form of business organization. In this chapter, we are going to discuss private sector organizations. We'll start with its introduction, meaning, and then the organization that is included in private sector, different type of organization which comes under private sector. For example, sole trading concern, partnership firm, joint Hindu family business, cooperative society, joint stock company, everything we are going to study in detail. Let's start with private sector organization. Private sector includes all different types of individual or corporate enterprises. Private sector enterprises are owned and managed by the private entities. These private sector enterprises are mostly characterized by certain common characteristics like private initiative, profit motive, ownership and management in private hand. Nowadays, the private sector in the form of corporate industrial unit are normally owned by shareholders and managed by professional manager, where they are not only guided by profit motive, but also by expansion, consolidation, arousing social consciousness, social responsibilities, social welfare, etc. Now, meaning of private sector. The private sector is that part of the economy that is run by individual or group of individual to earn profit. See, jo private sector hai, it is that part of economy. Ye aisa part of economy hai that is run by, ye run hota hai by individuals or group of individuals, and the motive behind doing this business is to earn profit. Now, private sector here there are different types of private sector organization. First one is sole proprietorship. Next is partnership, joint Hindu family business, cooperative society, joint stock company. The importance of private sector in Indian economy can be witnessed from the tremendous growth of Indian BPO, software companies, private bank and financial services companies. The manufacturing industry of India is flooded with private Indian companies. In fact, they dominate the said industry. Manufacturing companies covering the sector like automobile, chemicals, textile, agrofood, computer hardware, telecommunication equipment and petrochemical product were main drive of growth. Now, first one is sole trading concern, sole proprietorship. See, जो sole trading concern जो है उसका history बहुत पुराना है. In the history and development of commerce, there are various form of business organization. It begin from sole trading concern. Sole proprietorship is the oldest and simple form of the organization. The word sole means single and proprietorship means owner. Thus, the name itself suggests that there is only one owner. A sole trader is an independent owner of a business. The proprietor has all the rights and responsibility of the business and any profit or loss made, example grocery shop, beauty parlor, gift shop. See, jo sole proprietorship hai, abhi jo history hai, history and development of commerce mein bahut sare types ke business organization hai, but it started with sole trading concern. It begin from sole trading concern. Sabse pehle sole trading concern hi start hua tha, and it is the oldest and simplest form of the organization. Abhi sole matlab kya hota hai? Sole matlab single and proprietorship means owner. To yahan pe ye business mein sole owner rehta hai, jo independently business run karta hai. The proprietor has all the right and responsibility of the business and any profit or loss made. See, जो proprietor है उसको सारा rights भी है and responsibility है business का, and जो अगर वो profit अगर earn कर रहा है तो वो भी किसी के साथ share नहीं करेगा, profit वो solely enjoy करेगा, and in case if he is facing losses then it has to be completely bear by him. वो उसको ही bear करना पड़ेगा because he is whole and soul of the business. Now, meaning of sole trading concern. In this form of business, an individual invests his own capital, uses his own skill and undertake the business activity. He manages affair of the business, enjoy profit and bear losses on his own.
दिस फॉर्म ऑफ कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन इज ऑल्सो नोन एज प्रोप्राइटरशिप. द सोल ट्रेडर, इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योरशिप, प्रोप्राइटरशिप कंसर्न और सोल ट्रेडिंग कंसर्न. सी, ये जो फॉर्म ऑफ बिजनेस है, यहाँ पे जो इंडिविजुअल है वो अपना पूरा कैपिटल खुद इन्वेस्ट करता है, वो अपने खुद की जो उसकी जो स्किल्स है वो यूज करता है एंड अंडरटेक द बिजनेस एक्टिविटी. ही मैनेज अफेयर ऑफ द बिजनेस, वो खुद बिजनेस मैनेज करता है, प्रॉफिट अर्न एंजॉय करता है, लॉसेस बेयर करता है. दिस फॉर्म ऑफ कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन इज नोन एज प्रोप्राइटरशिप, द सोल ट्रेडर, इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योरशिप, प्रोप्राइटरशिप कंसर्न और सोल ट्रेडिंग कंसर्न. नाउ सी डेफिनेशन ऑफ सोल ट्रेडिंग कंसर्न. अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर जे हैंसन, समटाइम नोन एज वन मैन बिजनेस, इट इज टाइप ऑफ बिजनेस यूनिट वेयर वन पर्सन इज सोली responsible for providing the capital, for bearing the risk of the enterprise and for the risk of ownership. See, ये यहाँ पे मतलब ये जो sole trading business है, इसका मतलब है कि ये एक ही ये ऐसा unit है जहाँ पे एक person है वो solely responsible है, वो खुद पूरा capital वो खुद invest करेगा, वो loss भी वो खुद ही वो he will bear the risk, वो जो risk है वो खुद bear करेगा. एंड अगर प्रॉफिट होगा तो वो खुद एंजॉय करेगा एंड अगर लॉसेस भी होगा तो वो खुद ही बेयर करेगा. नो सी नेक्स्ट डेफिनेशन इज अकॉर्डिंग टू प्रोफेसर जेम्स, द सोल प्रोप्राइटरशिप इज एन इनफॉर्मल टाइप ऑफ बिजनेस ओन्ड बाय वन पर्सन. सी, जो सोल प्रोप्राइटरशिप है एक इनफॉर्मल टाइप ऑफ बिजनेस है विच इज ओन्ड बाय वन पर्सन. नाउ फीचर्स ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप, फर्स्ट वन इज इंडिविजुअल ओनरशिप. देयर इज ओनली वन ओनर इन सोल ट्रेडिंग कंसर्न. ही इन्वेस्ट ऑल द कैपिटल रिक्वायर्ड फॉर द बिजनेस, ही ओन्स ऑल द असेट ऑफ द बिजनेस, ही ऑल्सो रिमेन रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल द लायबिलिटीज ऑफ बिजनेस. सी, यहाँ पे जो सोल ट्रेडिंग, ये जो सोल ट्रेडिंग कंसर्न है, सोल मतलब ही वन पर्सन होता है, तो ये पॉपुलरली इट इज नोन एज वन मैन शो. A sole trader, he invest all his capital required for the business. जितनी भी capital की requirement होती है वो sole trader खुद invest करता है. He own all the asset of the business. वो business को भी खुद ही, जो business के जो assets है वो खुद own करता है. He also remain responsible for all the liabilities of the business. और वो business की जो भी responsible for all the liabilities of business. वो liabilities जो है वो उसके लिए भी वो खुद ही responsible है. Next is no sharing of profit and risk. A proprietor is a single owner of the business. There is nobody to share his profit or losses. He enjoys the profit of the business as well as he bear all risk alone. See, jo proprietor hai, sole proprietor hai, single owner hai, wo, he doesn't have anyone to share his profit or losses. And there is no need for him to share his profit because he is the one who is putting all his effort and capital, so there is no need to share his profit. But जब वो profit नहीं share कर रहा है तो there is no one to share his losses as well. तो ना उसका कोई profit share कर रहा है ना losses. He enjoy the profit of the business as well as he bear all the risk alone. Next is self-employment. A sole trading concern is the best suitable form for self-employment. Any unemployed person can start business with small capital and earn for his livelihood. He get a source of income by starting his own business. See, ये एक तरह का self-employment के लिए सबसे best और suitable example है. ये सबसे self-employment का सबसे best suitable form of business है. यहाँ पे कोई भी unemployed person जो रहता है वो अपना एक छोटे से capital के साथ, small capital के साथ वो business start कर सकता है and he can get a source of income by starting his own business. Next है local market operation. Large amount of capital and expert managerial ability is required for large scale business. A sole trader has limited capital and limited managerial ability. Hence, generally a sole trader operates in local market. Abhi large market, local market operation. See, it is very obvious. A sole trading business is started with a small capital. Ye start hota hai with a small capital. And ye run hota hai by single person. To iska jo operation hai wo लोकल मार्केट में ही रहता है. मतलब सोल ट्रेडर हैज लिमिटेड कैपिटल एंड लिमिटेड मैनेजरल स्किल. सो इसका जो ऑपरेशन होता है, मतलब ये ऑपरेट होता है, ये लोकल मार्केट में ही ऑपरेट हो सकता है, हो पाता है, बिकॉज ड्यू टू लैक ऑफ फाइनेंस ये ज़्यादा स्प्रेड नहीं हो पाता. ये इससे ज़्यादा मतलब
फाइनेंस की कमी की वजह से इसको ज़्यादा एक्सपैंड नहीं कर सकते, तो इसका जो ऑपरेशन है ये हमेशा लोकल मार्केट में ही ऑपरेट होता है। नेक्स्ट है नो सेपरेट लीगल स्टेटस। अ सोल ट्रेडर कंसर्न डज नॉट एंजॉय सेपरेट लीगल स्टेटस इन द आईज ऑफ लॉ। द सोल ट्रेडर एंड हिज बिजनेस आर कंसिडर्ड वन एंड द सेम। सी दिस वन इज वेरी सिंपल। अ सोल ट्रेडिंग कंसर्न डज नॉट एंजॉय सेपरेट लीगल स्टेटस। और जो सोल ट्रेडिंग कंसर्न है लीगल स्टेटस बिल्कुल भी एंजॉय नहीं करता है, मतलब इन द आईज ऑफ लॉ जो सोल ट्रेडर है और उसका बिजनेस दोनों वन एंड द सेम है। मतलब इनकेस अगर जो इनकेस अगर लॉसेस हो रहा है एंड आपका जो बिजनेस प्रॉपर्टी है वो सफिशियंट नहीं है फॉर पेइंग द ड्यूज, तो आप क्या करोगे, आपको आपका पर्सनल प्रॉपर्टी भी सेल करना पड़ेगा। तो ये रीजन की वजह से ये बिकॉज यहाँ पे सेपरेट लीगल स्टेटस नहीं है। सोल ट्रेडर जो है सोल ट्रेडर और उसका जो बिजनेस है उन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। देर इज नो डिफरेंस इन द आईज ऑफ लॉ, मतलब बिजनेस और सोल ट्रेडर दोनों एक ही है। नेक्स्ट इज मिनिमम गवर्नमेंट रेगुलेशन। देर इज नो सेपरेट एक्ट और लॉ टू गवर्न द एक्टिविटीज ऑफ सोल ट्रेडिंग कंसर्न। द रजिस्ट्रेशन ऑफ सोल ट्रेडिंग कंसर्न इज नॉट कंपल्सरी। रिजिड लीगल फॉर्मेलिटीज आर नॉट रिक्वायर्ड फॉर फॉर्मेशन, ओनली द टैक्स लॉ एंड लेबर लॉ हैव टू बी फॉलोड। सी यहाँ पे जो सोल ट्रेडिंग कंसर्न है इसके इसको स्टार्ट करने के लिए बहुत सारी फॉर्मेलिटीज रिक्वायर्ड नहीं होती है। यहाँ पे सिर्फ आपको क्या करना है, यहाँ पे कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ता है। रिजिड मतलब बहुत सारी लीगल फॉर्मेलिटीज इसमें नहीं है, सिर्फ आपको टैक्स लॉ एंड लेबर लॉ ही फॉलो करना होता है। नेक्स्ट इज अनलिमिटेड लाइबिलिटी। सोल ट्रेडर हैज अनलिमिटेड लाइबिलिटी। अनलिमिटेड लाइबिलिटी इंप्लाइज दैट देर इज नो डिस्टिंक्शन। जैसे नो सेपरेट लीगल स्टेटस में मैंने आपको बताया था, सेम यहाँ पे भी है। यहाँ पे जो सोल ट्रेडर है और बिजनेस है उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, तो जो सोल ट्रेडर की जो लाइबिलिटी है वो अनलिमिटेड है। देर इज नो डिस्टिंक्शन बिटवीन पर्सनल प्रॉपर्टी एंड बिजनेस प्रॉपर्टी ऑफ सोल ट्रेडर। इफ बिजनेस असेट आर नॉट सफिशियंट टू पे ऑफ liabilities of business, then the personal property of sole trader may be attached to business property. तो यहाँ पे देखो unlimited liability मतलब जो liability है वो unlimited होती है। इसी के basis पे इनको जो bank है वो loan provide करती है because इनका liability जो है वो unlimited है। अगर जो business property sufficient नहीं है तो personal property को भी sell करके इनको अपना dues जो है अपने creditors को pay करना पड़ेगा। अभी पर्सनल मतलब बिजनेस प्रॉपर्टी सफिशिएंट नहीं है, इन सेंस अगर आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा है एंड आपको अभी आपको बिजनेस बंद करना है, तो जब आप अपने क्रेडिटर्स को जो आपका उधारी है जब आप पे कर रहे हो, तो आपका बिजनेस मतलब जितना भी बिजनेस प्रॉपर्टी है वो सफिशिएंट नहीं है, आप पे नहीं हो रहा है, तो फिर आपको आपका पर्सनल प्रॉपर्टी भी क्या करना है, इन्वॉल्व करना है एंड पर्सनल प्रॉपर्टी को सेल करके आपको वो जो ड्यूज है जो क्रेडिटर्स है जो लाइबिलिटी है उसको पे करना पड़ेगा। सो दीज आर दी फीचर्स ऑफ सोल ट्रेडिंग कंसर्न। अभी सोल ट्रेडिंग कंसर्न मतलब ऐसा बिजनेस है जो एक सिंगल पर्सन ओन करता है, वो खुद ही कैपिटल लगाता है, सारा रिस्क बेयर करता है एंड प्रॉफिट होता है तो एंजॉय करता है एंड लॉसेस भी सफर करता है। अभी फीचर्स ऑफ सोल ट्रेडिंग कंसर्न, पहला है इंडिविजुअल ओनरशिप, वो सिर्फ अकेला ओनर है, ही इज ऑल्सो नोन एज वन मैन शो। सेकेंड है नो शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस, वो अपना प्रॉफिट लॉसेस किसी के साथ शेयर नहीं करता, वो प्रॉफिट होता है तो खुद एंजॉय करता है, लॉसेस है तो उसे खुद ही बेयर करना पड़ता है। देर इज नो वन टू शेयर हिज रिस्क, उसका रिस्क भी खुद ही वो बेयर करता है। नेक्स्ट इज सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, ये बहुत सुटेबल है, इट इज़ अ बेस्ट सुटेबल फॉर्म फॉर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। कोई भी अगर अनएम्प्लॉयड पर्सन है तो वो स्मॉल कैपिटल से वो अपना एक स्मॉल बिजनेस ये सोल ट्रेडिंग कंसर्न वो स्टार्ट कर सकता है, जिससे उसको एक सोर्स ऑफ इनकम स्टार्ट होगा। नेक्स्ट है लोकल मार्केट ऑपरेशन। सी ये जो स्मॉल ट्रेडिंग ये जो है सोल ट्रेडिंग कंसर्न है कि बहुत स्मॉल स्केल पे ये ऑपरेट होता है, यहाँ पे जो इनका कैपिटल है वो बहुत कम होता है एंड जो मैनेजरल स्किल्स है वो भी बहुत लिमिटेड होती है। तो ये मतलब इनका जो ऑपरेशन है, ऑपरेशन इन सेंस ये सिर्फ लोकल मार्केट में ही ये फंक्शन ऑपरेट कर पाते हैं, बिकॉज अभी फॉरेन मार्केट या तो फिर मतलब ज़्यादा स्प्रेड ये अपना बिजनेस नहीं कर सकते, एक्सपैंड नहीं कर सकते ड्यू टू लैक ऑफ फाइनेंस। नेक्स्ट है नो सेपरेट लीगल स्टेटस। अभी जो सोल ट्रेडिंग कंसर्न है इट डज नॉट एंजॉय सेपरेट लीगल स्टेटस, मतलब उसका कोई सेपरेट अकेला लीगल स्टेटस नहीं है। इन द आईज ऑफ लॉ जो सोल ट्रेडर है एंड उसका बिजनेस है वो वन एंड सेम है। मतलब अगर आपको बिजनेस के लिए अगर आपको अकाउंट ओपन करना है तो आपको आपके नाम पे ही करना पड़ेगा, बिकॉज बिजनेस जो है बिजनेस
और सोल ट्रेडर दोनों मतलब गवर्नमेंट के आईज में क्या है, सेम है। आई होप दिस पॉइंट इज क्लियर टू यू। नो सेपरेट लीगल स्टेटस, मतलब ये यहाँ पे आप कहीं पे इसको रजिस्ट्रेशन नहीं करा रहे हो, ये कोई कंपनीज एक्ट के हिसाब से फॉर्म नहीं हो रहा है, तो ये जो है इसका मतलब ये सेपरेट लीगल स्टेटस नहीं है। लॉ के आईज में दोनों सेम है, बिजनेस और जो सोल ट्रेडर। मतलब फॉर एग्जाम्पल आपका आपका बिजनेस है, आपको आपका जो सोल ट्रेडिंग बिजनेस है आपको उसके लिए अकाउंट ओपन करना है, तो आपका जो बिजनेस है वो उसका कोई सेपरेट आइडेंटिटी नहीं है, तो आपको आपके नाम पे ही क्या करना है, अकाउंट ओपन करना है। नेक्स्ट है मिनिमम गवर्नमेंट रेगुलेशन। इसमें जो गवर्नमेंट रेगुलेशन है वो बहुत कम है, मतलब यहाँ पे आप ऐसा भी बोल सकते हो कि ऑलमोस्ट देर इज नो गवर्नमेंट रेगुलेशन, सिर्फ आपको टैक्स लॉ एंड लेबर लॉ फॉलो करना है। नेक्स्ट इज अनलिमिटेड लाइबिलिटी। जो सोल ट्रेडर है उसकी लाइबिलिटी जो है अनलिमिटेड होती है, एंड बिकॉज ऑफ दिस ही गेट लोन फ्रॉम बैंक, एंड इसी रीजन की वजह से बैंक जो है वो इनको लोन प्रोवाइड करते हैं, बिकॉज इनकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड रहती है। अगर इनकी पर्सनल प्रॉपर्टी, अगर इनका बिजनेस प्रॉपर्टी जो है वो सफिशियंट नहीं है, तो इनका पर्सनल प्रॉपर्टी भी अटैच होता है, एंड बिजनेस प्रॉपर्टी अगर सफिशियंट नहीं है ड्यूज क्रेडिटर्स को लाइबिलिटी पे करने के लिए, तो इनका पर्सनल प्रॉपर्टी भी अटैच होता है, एंड उसको सेल ऑफ करके लाइबिलिटी पे करना पड़ता है। सो विद दिस आई वुड लाइक टू एंड टुडे सेशन। थैंक यू।